आखिर लोग इस सड़क पर चलते हुए चिपक क्यों जाते हैं? दरअसल ये एक ड्रैग रेसिंग ट्रैक है, जिस पर अगर आप चलने की कोशिश करोगे तो आपकी चप्पल भी फटकर बाहर निकलेगी। असल में ड्रैग रेस में कार्स को 490 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भगाया जाता है और इसका ट्रैक बिल्कुल सीधा और कम दूरी का होता है। इसलिए टायर की पकड़ को मजबूत करने के लिए रोड को इतना स्टिकी बनाते हैं जिससे गाड़ियाँ तुरंत अपनी टॉप स्पीड पकड़ लेती है। वैसे आप यहाँ से डिस्काउंट में सामान खरीद सकते हो। नारियल तोड़ने के बाद इसके अंदर से नारियल निकालना काफी मुश्किल होता है और कई बार तो इससे हाथ में चोट भी लग जाती है। इसलिए नारियल निकालने के लिए सबसे पहले से गैस पर रख देना है, फिर थोड़ी देर बाद इसे ठंडे पानी में डालना है, जिसके बाद नारियल एक ही बार में छिलके से अलग